बच्चे को सर्दी खांसी हो रही है? डॉ संदीप गुप्ता का एक असरदार नुस्खा है अदरक और तुलसी का जूस। अदरक में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं जो गले की सूजन कम करते हैं। तुलसी, जिसे हम क्वीन ऑफ हर्ब्स कहते हैं, इम्यूनिटी बढ़ाने में मदद करती है। बस अदरक और तुलसी की कुछ पत्तियों को मिलाकर जूस बना लें। इसे दिन में 2 बार दें। इसके साथ दही भी फायदेमंद है। यह पाचन में सुधार करता है और शरीर को ठंडक देता है। बस ये नुस्खे अपनाएं और अपने बच्चे को राहत दें।